कितनी ज़्यादा गर्मी हो रही है, गा के नहीं आ रहा मेरे पास। इन सबको मुफ्त में खाना। क्या अपने ये बकरे बेचने के लिए लगाए हुए हैं? नहीं नहीं भाई, बेचने के लिए थोड़ी है। इन सबको तो मैं ओलंपिक्स की तैयारी करा रहा हूँ, अगले साल इन्हें बेचूंगा। आपने अभी कुछ कहा है? नहीं नहीं नहीं, मेरा ये मतलब था कि बेचने ही नहीं। हाँ, बेचने के लिए सारे। आप बताओ कौन सा पसंद है आपको? यहाँ का सबसे बड़ा बकरा दिखाए मुझे। हाँ।